अगर आप भी फुल बॉडी एडजस्टमेंट और बोन सेटिंग करवाने की सोच रहे हैं तो ये वीडियो एंड तक जरूर देखें। बहुत लोगों का मिथ होता है कि मेरी बॉडी से कट कट की आवाज़ नहीं आई तो मेरी बॉडी एडजस्ट नहीं हुई, मैं ट्रीटमेंट अच्छे से नहीं किया। सो ये बहुत बड़ा मिथ है लोगों में। एडजस्टमेंट करते टाइम बॉडी से आवाज़ आना ये सिर्फ एक साइनोवियल फ्लूइड में हमारे एयर बबल बन जाते हैं, उसकी वजह से कट कट की आवाज़ आती है। अगर आपकी बॉडी में थ्रस्ट आया है और आवाज़ नहीं आई तो ये मत सोचिए कि मेरा वहाँ से एडजस्टमेंट अच्छे से नहीं हुई। एडजस्टमेंट 100% वहाँ से सही हुई है। आवाज़ आए या ना आए वो मैटर नहीं करता। अगर आप ध्यान से देखोगे तो जिस जॉइंट को एडजस्टमेंट करते हैं वहाँ पे एक माइक लगा होता है जो एक छोटी से छोटी आवाज़ को भी रिकॉर्ड करता है, और उसको सुन के हमें लगता है कि जो मेरी एडजस्टमेंट हुई तो उसमें तो इतनी आवाज़ नहीं आई, और ये हमें मिथ रहता है कि मेरी एडजस्टमेंट अच्छे से नहीं हुई। और फुल बॉडी एडजस्टमेंट के लिए आप मुझे भी डीएम कर सकते हो। थैंक यू सो मच।